ये प्यारा सा दिखने वाला पक्षी खतरनाक सांप को किक मारकर मार देता है। क्या आपने कभी ऐसा पक्षी देखा है जो सिर्फ अपनी टांगों की ताकत से खतरनाक सांप को मार गिराता है? दिखने में तो ये पक्षी बिल्कुल मासूम लगता है, लेकिन इसके दुश्मनों के लिए एक कातिल मशीन है। इसकी लंबी टांगे न केवल तेज दौड़ने के लिए होती हैं, बल्कि इससे ये ऐसी किक मारता है जैसे किसी ने सांप को फुटबॉल समझ लिया हो। साउथ अफ्रीका में पाए जाने वाला ये पक्षी जहरीले सांपों को सिर्फ अपनी ठोकरों से मार देता है, वो भी बिना खुद को चोट पहुंचाए। एक स्टडी के अनुसार इसकी एक किक इतनी तेज होती है कि वो 5 मिलीसेकंड में सांप का काम तमाम कर देती है।